मैं ये चाहती हूँ, मैंने जिस चीज़ की तैयारी करी है, इस चीज़ की मैं अर्जी लगाना चाहती हूँ ताकि मैं प्रेम से बोलो जय बागेश्वर। अर्जी तो ये देखो कल मैडम ने कितना लगेगी। अच्छा सवाल पूछा है। अर्जी लगा लीजिए, स्वीकार कर लीजिए अर्जी। वीडियो को लास्ट अरे तक रुक जा देखिएगा, अभी भाई देखना क्या मोरी। गुरुजी हेलो, समाधान बताएंगे। आवाज आ रही? हेलो हेलो हाँ हेलो, मैया कहाँ से बोल रही? अरे मैया कहाँ से बोल रही? हेलो हो बाबा, अरे कहाँ से बोल रही? बहुत परेशान हूँ, घर से भी और हाथ पैर बहुत दर्द रहे बाबा, भी नहीं चलता कुछ भी बाबा। मेरे अरे मोरी मैया, उसकी अर्जी कल लगा लइए। बहुत दिक्कत है बाबा मेरे घर में। ओ अरे मैया कल अर्जी लगा लइए माता मोरी।